नमस्कार दोस्तों, सृष्टि बुटीक में आपका स्वागत है। ये देखिए, मशीन में कभी कभी हमारे ये जो रॉड लगे हैं ये बहुत लूज हो जाते हैं। ये देखिए दिखाते हैं। कभी कभी क्या होता है, एक देखिए यहाँ पेच लगा होता है, ये पेच लूज हो जाता है, हमें पता नहीं चल पाता है। और ये देखिए ये रॉड हमारे ढीले हो जाते हैं। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी ये ढीले हो रहे हैं और हमारी मशीन बहुत आवाज़ करती है। तो इसको सही करने के लिए देखिए इस पेच को पहले लूज़ किए, उसके बाद से देखिए एक इधर पेच दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। इस तरफ इस पेच को अंदर करते हुए इसको हमको टाइट करना है। अच्छे से इसको टाइट करना है। अब देखिए ये लूज बिल्कुल भी नहीं है, आप देख सकते हैं। और मशीन भी हमारी अच्छी चलने लगती है। ये देख सकते हैं आप, बहुत ही लूज चल रही है, आप मशीन देख सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। धन्यवाद।